बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत हूँ शहर कराची की एक अहम तरीन मौसमी पेशरफ्त लेकर। आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, दरमियान से ना छोड़िएगा ताकि अहम तरीन अपडेट सुनने से ना रह जाए। आगे बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा देंगे तो मौसमियात की ताज़ा तरीन अपडेट इसी तरह आपके मोबाइल फ़ोन पर मिलना शुरू हो जाएगी। मोहतरम और प्यारे नाज़रीन, मानसून 2021 पर हम सब की नज़रें जमी हैं। श्रीलंका और इंडिया में ज़बरदस्त बारिशें और तबाही मचाने के बाद अब मानसून हमारी तरफ महवे सफ़र है। कराची के मानसून के हवाले से पेशनगोइयों के सिलसिले जारी हैं और आपके लिए खुशखबरी यह है कि खलीज बंगाल में बनने वाले लो प्रेशर के सबब इंशाअल्लाह ताला 15 जून के बाद से बाकायदा कराची में मानसून के नज़ारे दिखना शुरू हो जाएंगे। ये मानसून पिछले मानसून से सख्त शिद्दत वाला होगा और शहर कराची में सैलाबी सूरत हाल का सबब भी बन सकता है। यही वजह है कि मौसमियात के माहिरीन और महकमा मौसमियात ने इदारों को बाकायदा से तैयार रहने का मशवरा दिया है। 15 जून यानी बाकायदा से मानसून के दाखिले से कबल फ़िलहाल कराची में समंदरी बादलों का आना जाना और कराची और उसके अतराफ़ में हल्की फुल्की फुहार की उम्मीद मौजूद है और उसके नज़ारे आपने पिछले दिनों में देखे हैं। कराची में समंदरी हवाएं चलने और समंदरी बादलों के सबब दर्जे हरारत कुछ कम है और मौसम मज़ीद बेहतर होने की उम्मीद मौजूद है। तो वाबस्ता रहना है शजर से और बहार की उम्मीद भी इंशाअल्लाह ताला रखनी है। अल्लाह ताला हम सबको आफ़ियत वाले मौसम अता करे। मिलते हैं अगली कराची की अपडेट में। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।